तो हे गाइस, पता है मुझे पता है कि मैं आप लोगों से बहुत टाइम बाद मिल रहा हूँ। मुझे पता है मैंने सिंगापुर का भी व्लॉग बहुत आधे में ही ख़त्म कर दिया था। और तब वो सब छोड़ दो। अभी आज हम लोग अभी से इस टाइम पे गेमिंग भी होने वाला है। व्लॉग तो अभी छोड़ ही दो, मेरे बस की नहीं है व्लॉग। इसमें बाद में व्लॉग भी आधा ही छोड़ दिया बाद में। तो अभी से हम लोग इस चैनल पे गेमिंग करने वाले हैं, और एक ऐसी चीज़ जो बहुत सारे लोग करते भी हैं और बहुत कुछ लोग उन्हें कुछ लोगों को ये पसंद भी नहीं है। तो आज हम लोग करने वाले हैं मेरा जो पोकेमॉन कार्ड है उसकी अनबॉक्सिंग। ये तो मेरे पास पहले से पड़ा था, मैंने बहुत टाइम पहले मैंने 5-6 दिन पहले ही चालू कर दिया है। हम ऑलमोस्ट एक हफ्ते पे नहीं, क्या बोल रहा हूँ मैं, 3 से 4 दिन, ऑलमोस्ट एक हफ्ता होने वाला है। तो मैंने 3 से 4 दिन का मैं अभी आपको पहले तो मेरा कलेक्शन दिखाऊंगा। और आज मैं जो ये नया पोकेमॉन का एस्ट्रल और रेडियंस वाला जो डब्बा आता है 80 रुपीज़ का, जो मैं मुंबई में रहता हूँ, माटुंगा में, तो उधर से मैंने लिया था। थिंग्स में से एक दुकान है, तो रियल कार्ड ही मिलते हैं। और मैं आपको ये भी बता रहा हूँ जिसको भी नहीं पता कि रियल कार्ड कैसे पता चलता है, कैसे नहीं पता चलता। तो मैं पहले आपको मेरा कलेक्शन दिखा देता हूँ, बाद में मैं आपको मेरा रियल कार्ड है या फेक कार्ड है कैसे पता चलता है मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। तो गाइस, अभी ये देखो मेरा कलेक्शन। ये सारा भी मेरे पास सारे बेसिक कार्ड्स है। ये देखो, एक शाइनी भी है थोड़ा, मैंने बहुत सारे कार्ड्स है, थोड़े बहुत सेम भी है। ये देखो। और गाइस, मैं थोड़ा बहुत मेरे वैन में जब मैं स्कूल जाता हूँ तो मैं थोड़ा बहुत ट्रेड भी करता हूँ। तो मैं जब ट्रेड कर रहा था तब मैंने ये गोल्ड कार्ड ट्रेड किया था। कौन सा है ये? फ्लाइंग पिकाचू का वीक जो कार्ड है, गोल्ड कार्ड 570 HP का, मैंने वो ट्रेड किया था। और ये सब तो मुझे मेरे पैक में ही मिले थे। और मैंने बहुत सारे वी मैक्स वी स्टार भी ट्रेड किए हैं मेरे दोस्त के साथ, जो बहुत सारे मेरे भी है जो मैं खुद लेके आया था। सो ये भी है बाद में। और ये 2 लास्ट कार्ड है जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, क्योंकि मुझे ये पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये थोड़ा शाइनी कार्ड है, देख सकते हो आप लोग। और ये थोड़ा बहुत रेयर कार्ड भी है, ये दिखाता हूँ आपको। 280 का पालकिया वाला वी स्टार का जो कार्ड है वो थोड़ा बहुत रेयर भी है। ये देखो, वी स्टार ही है। और गाइस, अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको कैसे पता चलता है कि ये रियल है कि फेक। तो रियल कार्ड जो रहता है उसका जो पीछे का जो ये रहता है ना, पोकेमॉन का लोगो, वो बहुत ही ज़्यादा डार्क रहता है। और थोड़ा लाइट रहेगा तो चलेगा, पर बहुत ऐसे लाइट रहेगा ना तो नहीं चलता। और तो समझ जाने का वो एक फेक है। बाद में आपको थोड़ा ना साइड से कॉर्नर है ना, उधर से ऐसे निकालने की ट्राई करना चाहिए, निकालना। तो दिखाओ, अगर आपको ऐसा पेपर नज़र आएगा ना ऐसा, तो समझ जाना वो रियल है। अगर प्लास्टिक का पूरा कोटिंग निकला ना तो समझ जाना वो फेक है। और अगर आपके पास कोई शाइनी कार्ड अगर आपको ट्रेड कर रहा है, जैसे कि ये मेरे पास एक शाइनी कार्ड है, मैं आपको उसका एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे कि ये है मेरा एक शाइनी कार्ड, एक सेकेंड। ये मेरा जो शाइनी कार्ड है, तो ये अगर मेरा शाइनी कार्ड है, तो अगर आपको कोई शाइनी कार्ड, कोई भी हॉलो, कोई भी रिवर्स हॉलो, कोई भी कार्ड देना, तो आपको है ना पहले सनलाइट, अगर आप लोग हो किधर बाहर हो, किधर घर में हो, किधर भी हो, सनलाइट तो हर जगह पे, विंडो के बाहर या अगर बाहर ही खड़े हो तो है ना सनलाइट में सिर्फ ऐसे हिला के देखना। अगर उस पर स्टार या ऐसा कुछ, मतलब बहुत ज़्यादा शाइनी दिखता है और स्टार्स दिखते हैं ना, कुछ अलग ही टाइप का कुछ दिखता है ना उस पर, समझ जाने का वो फेक है। अगर नहीं दिखता तो ये रियल है, और मेरा तो मैंने देख के लिया है। और रियल ये सब कुछ हो गया। बाद में अगर आपका गोल्ड कार्ड है तो वो भी आपको दिखाता हूँ कैसे पता चलता है वो रियल है कि फेक। ये देखो, सबसे पहले तो गोल्ड कार्ड में जो है, ये है मेरा गोल्ड कार्ड। तो
गोल्ड कार्ड जो का पीछे का टेक्सचर है ना वो ऐसा रहना चाहिए, समझो। देखो इधर थोड़ा रफ रहता है ये साइड, और नीचे साइड है ना थोड़ा स्मूथ रहता है। अगर वैसा है टेक्सचर दोनों साइड पे सेम रहेगा ना तो समझ जाएगा वो फेक है, अगर नहीं रहेगा तो रियल है, ठीक है। तो ये हो गया अभी फाइनल। देखो मेरे पास रियल कार्ड है, उसकी साइज़ अगर आपके पास वो सब टेस्ट हो गया ना तो समझ आएगा आपके पास रियल कार्ड है। हाँ, बाद में अगर आप लोग किसी और से ट्रेड कर रहे हो तो आपको है ना उस कार्ड की साइज़ मापनी है। और हाँ, ये मत भूलना कि नॉर्मल कार्ड और गोल्ड कार्ड की साइज़ थोड़ी डिफरेंट है। ये देखो आप देख सकते हो, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। देखो ये देखो, अगर ये देखो आप ध्यान से देखोगे तो आपको बैकग्राउंड में थोड़ा गोल्ड कार्ड दिखेगा। ये देखो इधर दिख रहा है इतना गोल्ड, ये गोल्ड है, थोड़ा दिखेगा। तो आप गोल्ड और नॉर्मल कार्ड को मत मापना, गोल्ड और गोल्ड को मापना, नॉर्मल को मापना, ठीक है। तो हाँ, ये तो मैंने आपको दी थी टिप्स एंड ट्रिक्स। अभी कैसे पता चलता है रियल और फेक के डिफरेंस के बारे में। और हाँ, अभी मैं अपना नया जो बॉक्स है वो अनबॉक्स करने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो हाँ गाइस, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर देना, कमेंट भी कर देना कि आपको ऐसी और वीडियोस देखनी है कि नहीं। हाँ, मैं ट्राई करूँगा कि वीक में 1 से 2 बार डालने की वीडियोस। तो हाँ, अभी तो मैं सारे कार्ड इसमें डाल देता हूँ। और हाँ गाइस, मैं आपको और एक कलेक्शन दिखा देता हूँ जो मेरा नॉर्मल सादा कलेक्शन है। वो है ये जो नॉर्मल मेरे बेसिक कार्ड्स है, जो कुछ ज़्यादा रेयर नहीं है अभी, मतलब कोई भी शाइनी वाला नहीं है। ये देखो सारे 90 के नीचे ही वाले, 90, 80, 70, 50, 60, बाद में 40, 30 नहीं है, 30। ये देखो ये बहुत से कार्ड्स हैं मेरे पास। मैंने स्टार्ट में 3 पैक लिए थे पहले दिन को। तो हाँ, मेरे पास इतने सारे कार्ड्स हैं। और अभी मैं अपना नया कार्ड खोलता हूँ। और हाँ, अभी नहीं खोलूँगा, मेरा फ्रेंड आने वाला है अभी, तो मैं उसके साथ बैठ के खोलने वाला हूँ। वो बहुत टाइम से कर रहा है। उसके बाद चारिज़ार्ड, वी-स्टार, वो भी 3 है। मैं आज उससे ट्रेड करने वाला हूँ, बहुत मज़ा आने वाला है। मैं ना आज उससे ट्रेड करूँगा चारिज़ार्ड, वी-स्टार। आप सिर्फ देखो मैं कैसे उससे चारिज़ार्ड, वी-स्टार लेता हूँ, देखो आप। और हाँ, मेरे को ये भी पता है कि चारिज़ार्ड थोड़ा बहुत तो रेयर है, पर हाँ, मेरे को चारिज़ार्ड में वी या तो वी मैक्स नहीं, हाँ, मेरे को चारिज़ार्ड वी मिला था, जो तब मुझे पता नहीं था, फर्स्ट डे था मेरा पोकेमॉन के लिए। और तो मुझे पता नहीं था कि चारिज़ार्ड बहुत ज़्यादा महंगा रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा महंगा तो नहीं, बहुत ज़्यादा रेयर रहता है, रेयर कार्ड है वो, मुझे पता नहीं था। तो मैंने तो उसको ट्रेड कर दिया। बाद में मुझे पता चला, अरे भाई ये तो बहुत ज़्यादा रेयर कार्ड है, मुझे ट्रेड नहीं करना था। तो आज मैं लेने वाला हूँ चारिज़ार्ड वी के बदले। मेरे पास अभी कोई चारिज़ार्ड है ही नहीं, मैंने चारिज़ार्ड वी तो ट्रेड कर दिया। अभी मैं तो दूसरा कार्ड मेरे दोस्त को दूंगा और उसके बदले पक्का मैं आपको चारिज़ार्ड वी-स्टार दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं अभी आपको सीधा मिलूँगा जब मेरा दोस्त आएगा। मैं अभी उसको कॉल करूँगा। तो हाँ ठीक है, मैं भी आपको मिलता हूँ थोड़ी देर के बाद। गाइस, अभी मेरा फ्रेंड आ गया है, तो कौन सी शक्लें बना रहे पता नहीं। तो हाँ, मैंने आपको मेरा कलेक्शन तो दिखा दिया था। अभी हम लोग मेरा नया वाला पैक अनबॉक्स करने वाले हैं। मैं तो ऊपर तरह कलेक्शन दिखा दिया लोगों। सो गाइस, अभी मैं इसका कलेक्शन भी दिखा देता हूँ, 1 सेकेंड। तो ये मेरा कलेक्शन है। एक्चुअल में मेरे पास पहले नॉर्मल कार्ड जाता है और फिर प्रो कार्ड जाते हैं, यानी अच्छे कार्ड जाते हैं। स्टार्ट करते हैं कार्ड डेक से। मेरे कार्ड डेक्स बहुत सारे हैं, मतलब टोटल में मेरे पास 5 कार्ड डेक्स हैं। फिर रेयर वाले कार्ड स्टार्ट होते हैं आना, लाइक बोल्टन, नम्बरियन, मेल्टाग्रॉस, चार्मेलियन, क्रोबैट, वॉटेवर। और फिर दूसरे कार्ड्स आते हैं आइस राइडर वाले। पहले शैडो राइडर थे, अभी आइस राइडर है। और अभी मेरे पास कुछ गैंगार और सैंडकोंडा वी मैक्स है। सर्फिंग पिकाचू जो थोड़ा
नया है, मतलब मुझे नहीं पता था ऐसा कोई कार्ड होता है। सफिंग पिकाचू और विक्टिनी वी मैक्स, ये पहले वाला ही है कार्लेक्स। हीट्रैन, फ्लैरियन वी मैक्स और जेल्टिलियन वी मैक्स, क्यूरम वी मैक्स, लिम्सनर, टपुकोकॉर, ड्यूरेलॉडॉन वी मैक्स, शाइनी है सब। और यहाँ पे ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत सारा बहुत बहुत सारे अभी बेसिक कार्ड दिखा दे। बेसिक कार्ड मतलब मेरे पास टोटल 20 स्टार्स और GXs है। मतलब यहाँ पे मेरे पास कुछ नहीं, बहुत सारे 20 स्टार्स भी है, जैसे कि आप देख सकते हैं इतने सारे स्टार्स हैं मेरे पास। और तो फिर मेरे पास 2 GX आते हैं कूल वाले, यानी रेशम और चालीसाड़ वाले टैक्टिंग GXs। और हाँ गाइस, मैं आपको जो दिखा रहा था और वो है ये चालीसाड़ V-स्टार, शाइनी और 2 नॉर्मल। मैं इन तीनों में से कोई भी एक लेने वाला हूँ आज इससे ट्रेड करके। पहले तो हम लोग इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, बाद में इसमें से कोई ना कोई कार्ड आएगा जो आपको दिखाऊंगा। इसमें क्या है भाई? इसमें हमारे प्रो बेसिक कार्ड्स है। हाँ दिखा दे, कहाँ से लिया ये सब? ये सब 100, 150, कहाँ से लिया? ये मैंने ब्यूटीफुल से लिया। किधर से? ब्यूटीफुल। कहाँ पे लोकेटेड है वो? हाँ, कहाँ पे लोकेटेड है वो? माटुंगा में लोकेटेड है, किंग सर्कल के वहाँ पे। दिखा भी, यानी 100, 150, 70, 100, 60, वो सारे नॉर्मल और प्रो थोड़े बहुत है ठीक है। उसमें। तो अभी हम लोग अपना अनबॉक्सिंग चालू करते हैं, ठीक है गाइस? हाँ, अभी हम लोग अपना चालू करते हैं अनबॉक्सिंग, ठीक है? तो अभी हम दोनों इसको ओपन कर रहे हैं, और हाँ, आपको ये वीडियो में थोड़े बहुत कट भी दिखने वाला है। चलो गाइस, ये अभी हम लोग ने निकाल लिया है अच्छे से। हाँ, बहुत अच्छे से निकाले हमने। चलो अभी आजा, शाइनी कार्ड दिख गया है, वी मैक्स। भाई स्टार्टिंग में वी मैक्स आ जाए तो किस्मत। सबसे पहले ट्रेनर वी आ गया है, और एक वी बेसिक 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 ट्रेनर वी बेसिक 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 स्टेज 2 बेसिक। चालीसाड़ V-स्टार मुझे मिल गया है, खत्म मेरे बैग में नहीं, पर मैं शाइन लेने वाला हूँ कुछ भी हो जाए। ट्रेनर, वापस से एक वी आ गया है, वापस से वी, नॉर्मल वी मैक्स। ये प्रो वी मैक्स प्रो भाई गॉड है। क्या था भाई? भाई क्या था ये भाई? एक विशाल, एक प्रो वी मैक्स गॉड भाई। भाई कलेक्शन तो अभी मेरा भी आसमान छूने वाला है। तो हाँ, मेरे को तो ये दे रहा है ना। हाँ, तो अभी आजा ट्रेड करते हैं। ये 2 मेरे रेयर है। मेरे को ये टाइम मेरे को 1 2 3 4 5 वी मिले हैं, 1 वी मैक्स मिला है, और एक लेजेंडरी चालीसाड़ V-स्टार भी मिला है। तो हाँ, इसका नाम क्या है भाई? सॉरी, चैंडेलूरा, चांडेलियन वी मैक्स, चैंडले, बहुत हार्ड है बोलने को सारे नाम। तो हाँ, ये तो तेरा है ना? नहीं ये तेरा है। तेरा है, मेरा नहीं है। अरे मामा अरे हाँ, ये मेरा है। तो हाँ गाइस, अभी मैं आपको ट्रेड करने वाले हम दोनों। बोल देख, एक सेकंड और हाँ ठीक है, जाओ। कोई बात नहीं, बैकग्राउंड में बहुत कुछ होता है, ये कपड़े सूख रहे हैं, सब कुछ होता है। एक्चुअली मेरा गेमिंग रूम भी नहीं है, ऐसे ही ऑफिस बेडरूम बनाने वाले थे, ऐसे ही गेस्ट रूम बन गए। इधर मैं गेमिंग करता हूँ, वीडियो भी रिकॉर्ड करता हूँ कुछ। हाँ, तो हाँ, अगर पहले तो मैं इसको फाइल कर देता हूँ, पहले तो मैं इसको एल्बम में डाल देता हूँ। इसको खोलो,
और जो नए मेरे पास निकले हैं 80 मिली उसमें हाँ 80 का मिली 80। और हाँ गाइस ये जो है बहुत सस्ता है 80 रुपीज़ का, तो आप ले सकते हो। इसमें भी बहुत अच्छे अच्छे कार्ड मिल जाते हैं। इधर पीछे भी आप देख सकते हो, जो दिखाते हैं कौन से इसमें कार्ड निकल सकते हैं, कौन से इसमें मिलेंगे। V-Star VMAX आपको पक्का कम से कम 2 या तो 3 तो मिल ही जाएगी इस पैक में। मतलब आपको नॉर्मली एक विस्टा मिल जाता है और एक वीमैक्स मिल जाता है। एक्चुअली इसमें ये माटुंगा, अगर आप माटुंगा में रहते हैं या मुंबई में रहते हो तब इधर आ सकते हो और इधर से बाय भी कर सकते हो। तो मैं आपको कार्ड भी दिखा दूंगा। किंग सर्कल के वहाँ पे है आप। और हाँ गाइस हम लोग कोई भी प्रमोशन कुछ भी नहीं कर रहे हैं, हमको कुछ भी नहीं मिला है एडवर्टाइजमेंट के लिए। पैसा कुछ नहीं मिलता हम लोग को, हम स्टार्टिंग कर रहे हैं अभी यूट्यूब का, बाद में देखी जाएगी। तो हाँ गाइस अभी मैं आपको सब कुछ और हाँ मैंने आपको पहले दिखा दिया, मैं आपको दिखा रहा हूँ। मेरे को बहुत फेवरेट लगता है, मेरा बहुत पसंद आता है मुझे ये कार्ड। शाबाश। तो हाँ अभी हम लोग सारे अपने बेसिक को अपने एल्बम में डाल देते हैं। भाई यार बहुत कम जगह है, 110 का ही जगह जाएगा। हाँ पीछे भी लगाना होता है टोटल में। और इसके पास एक गोल्डन कार्ड भी है पिकाचू वाला। दिखा दिया। और गाय मैंने अपना मेन बुक नहीं दिखाया अभी तक। कौन सा? चलो अभी बात हो ही रही है तो निकाल ही लेते हैं वो बुक। वो है ये वाला। ये बहुत टाइम से कर रहा है, 1-2 साल से कर रहा है ना तू? हाँ अरे यार पीछे से निकल जाते इसके कार्ड हर बार। क्या है ये? श्रेयांश कार्ड्स। शाबाश बेटे, बिग आई ब्रेन। एम प्राउड ऑफ यू। मैं भी लेना और सारे एनर्जीज भी है इसके पास। एनर्जीज कौन से तेरे को वहाँ मिली पैक में? पैक में से ही मिलते हैं। मुझे तुम्हारा तो नहीं मिलती। लक होगा तो निकल जाएगा। अरे क्या लेके बैठा है भाई ये? इसका देखो सिर्फ आप एल्बम 9 वाले का है, यानी आप एक पेज में टोटल 9 रख सकते हो। कहाँ से लिया तूने ये ये तो मेरे फ्रेंड ने मुझे दिया है पूरा एल्बम। और ये तो मैं 1 साल से कलेक्ट कर रहा हूँ ना, इसलिए मेरे पास। क्या 1 साल का ये कलेक्शन है तेरा? हाँ प्लस ये दूसरा है। हाँ। और मैं तुम्हें बाद में GX दिखाऊंगा, तुम मेरे GX भी देख सकते हो उसके अंदर। मैंने बोल आप मेरे टोटल में बहुत सारे GX है, 50 से भी ज़्यादा मेरे पास GX कलेक्टेड है। मैं ये एल्बम में सब कुछ करता हूँ, तब तक तू कमेंट्री करते रहे अपना सब और कुछ। मेरे पास एक VIP भी है जिसका HP सिर्फ 330 है, लेकिन अटैक आप सुनोगे तो वो पूरा अटैक है 7 लाख का। 7 लाख का अटैक। एनर्जी कुछ 60,000 जितनी है, लेकिन अटैक पूरा 7 लाख 33,630 का है। प्रो प्लेयर। और हाँ मुझे ये भी सिखा देना, हम लोग खेलते कैसे? खेलते तो बीडिंग के लिए है। मैं मेनली तो बीडिंग के लिए खेलता हूँ। नहीं मतलब वो खेलते ना ऐसे गेम। हाँ वो तो बीडिंग गेम होती है और नॉर्मल गेम होता है। और मेरा ये टच चाहिए। 40,000 VMAX भी है मेरे पास गोल्ड में। तो हाँ गाइस मैं अभी सब कुछ डाल रहा हूँ इसमें, रेयर है जो भी है मुझे नहीं पता, बस डाल रहा हूँ, डाले जा रहा हूँ। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास बहुत सारे GX और हाँ गाइस मैं ये स्कूल में भी लेके जाता हूँ ट्रेड करने, हम दोनों लेके जाते हैं। मतलब मैं इनलीगली नहीं, मतलब इनलीगल तो नहीं करेंगे, पुलिस नहीं लेके आ जाती मेरे पास। यहाँ पे प्रिंसिपल के पास लेके जाता है। पर एक्चुअली हमारे घर फाड़ देते वो लोग, पर मैं छुपा के रखता हूँ। मैं हम दोनों भाई जो भी लेके आता है वो छुपा के रखता है। हाँ पर मैंने एक बार बाय मिस्टेक मैम के सामने ऐसे ही खोल दिया था पूरा, और मैम ने कुछ नहीं किया। तो नई टीचर है तो थोड़ा। नई टीचर नहीं थी वो, मैम अच्छी है, गुस्सा नहीं करती, क्लास टीचर है। GX बहुत है मेरे पास।
100 से ज्यादा तो मेरे पास वी है। भाई मैं थक जाऊंगा सारे बेसिक को करते करते। बेसिक मत रख ब्रो, बेसिक ही रख। सारे बेसिक रखेगा तो भाई मैं अपने सारे बेसिक भी नहीं रख सकता, इतनी पूरी बुक भर जाएगी मेरी, है बची कुची भी। और अगर मैं भाई क्या कलेक्शन है ये मेरा, बेसिक का है भाई, बेसिक मत नल्ला रख, कलेक्शन है। बेसिक मत रख, मैं कह रहा हूँ भाई, कोई नहीं रखता है बेसिक। बाद में निकालूंगा जब टाइम मिलेगा तो, छोड़ो इस बीच को। ट्रेनर्स का मेरे को कोई रेयर अब तक मिला नहीं है देखो ज़्यादा करके। मेरे पास और एक ट्रेनर का पैक पड़ा है पर वो मेरा वार्डरोब में पड़ा है, देखिए हो क्या गाइस 2 मिनट तक तो तेरा कलेक्शन दिखाते हैं। और गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरे पास बहुत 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 सारे GX भी है। आप मेरा GX का जो कलेक्शन है वो थोड़ा पास से भी देख सकते हैं क्योंकि वो नहीं है, सॉरी सॉरी। तो टोटल मेरे पास बहुत सारे GX हैं जो मैं आपको अभी नहीं, ऐसे नहीं दिखा सकता, ऐसे दिखा सकता। तो टोटल ये 9 की जगह, यानी एक पेज में आप 9 रख सकते हो, और अगर आप आगे और पीछे के इंक्लूड करो तो आप 18 रख सकते हो सिर्फ एक पेज में। तो सोचो कितना ज़्यादा हमारा स्पेस बचाता है। और अगर आप ब्यूटीफुल माटुंगा में ही एक जगह है किंग सर्कल के वहाँ पे, ब्यूटीफुल की है, वहाँ पे ऐसा नहीं मिलता लेकिन 900 का मिलता है एक 18 पैक वाला, 18 तो वाला। गाइस अभी मैं भी आ गया हूँ। तो हाँ मैं जिधर से मेरे कहाँ से लेता हूँ, ये वो दुकान का वो है कार्ड, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग। तो अगर आपको लेना है पोकेमॉन कार्ड्स, वो भी रियल वाले, हाँ मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका और इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आपको इधर ये दुकान पे जाना है और कुछ ऐसे टाइप के जो कार्ड आते हैं वो लेना है। अगर आपको उधर बहुत टाइप के कार्ड्स है, गोल्ड कार्ड भी है, सिल्वर भी है, तो आपको जो लेना है ले सकते और हो। अगर आप ठीक है, ब्यूटीफुल में जाएंगे तो आपको सारे मिलेंगे, ब्लैक कार्ड्स, ब्लू हाँ कार्ड्स, नॉर्मल उधर कार्ड्स, ब्लैक सिल्वर कार्ड्स भी कार्ड्स, है, उधर गोल्डन ब्लैक कार्ड्स। कार्ड्स भी है, मैंने देखे थे पर मैं प्राइस पूछना भूल गया। मैंने गोल्ड कार्ड की प्राइस पूछ लिया है, कितने के? 150। 150, और जो बड़ा पैक आता है उसका 599। मैं बोला लूट लिया, पर मैंने लिया नहीं है। मैं 150 का लेने वाला हूँ। और मेरे ख्याल से मई में जब मेरी वीडियो आएगी, मेरे ख्याल से पोकेमॉन का जो एपिसोड मेरे में आएगा 7 भी नहीं, 6 नहीं, बहुत ज़्यादा हो गया, सोचने दो मेरे को। समझो ना 4th तो 5th जो मेरा अनबॉक्सिंग का जो एपिसोड आएगा उसमें मेरे ख्याल से मैं आपको दिखाऊंगा गोल्ड कार्ड का अनबॉक्सिंग। बस मैं बहुत कम मजा लेगी, मैंने जुगाड़ करने के लिए सेल्फी स्टिक मंगाई थी पर कुछ काम नहीं है, टूट गई। तो हाँ टूट अभी गई? टूट गई, देख। आपका पैसा खत्म कर। अरे पहले टूटी हुई थी, रिपेयर करके यूज कर रहा था कब से। ऐसे मैं होता तो सेलो टेप लगा के यूज करता। मैंने वही तो किया था, वापिस टूट गया। चलो ये किसका है भाई, इतना कार्ड थे मेरे पास, ये पक्का तेरा रहेगा। नहीं तेरा आज तो था अभी है मेरा। हाँ चलो भाई मेरा देख लेना, इधर भी रहेगा मेरे पास ट्रेनर कार्ड्स, तो फाइल कर दूंगा। और हाँ मेरी किस्मत तो आज चमक गई। तो हाँ अभी ट्रेडिंग चालू करते हैं। लेइस सांभळ ओ दासे बेबेचे चॉईस तो तू थावासे पण इकडे सांभळी मला 4000 दिखाड़ 20 था शाइनी नीचे वाला लगे यहाँ पे क्या છે यहाँ तो मारू पोकेमॉन है गोल्ड किंग की मारू આ મારું છે मारू गोल्ड आमच છે गोल्ड कार्ड आमच था शाइनी देखा काढियो तू आनी अंदर नीचे नहीं ना ना किधर गया घूम गया दिन दहाड़े मेरे वहीं पे पड़ा इसका कलेक्शन भी बहुत अच्छा है, बड़ा है, अच्छा तो है ही ऑफ कोर्स। हाँ ये रहा हाँ। मैंने यहाँ पे कुछ 5 इसके लिए क्या ट्रेड करेगा बोल, मेरे कलेक्शन में देख मैंने ले कुछ तू। यहाँ पे 5-6 कार्ड्स निकाले हैं जो मैं तुझे देना चाहता हूँ। कौन सा, और मैं तुझे दूंगा, क्या दूँ, क्या चाहिए बोल।
ये नहीं है एर्गॉन चाहिए क्या? एग्रॉन। एग्रॉन। मुझे पहले तो ये चाहिए। अबे यार नहीं यार, अरे मैं क्या तुझे देगा इसके बदले? मैं तुझे चार्जर भी स्टार मैं चाइजा विस्टा दे रहा हूँ, शामिन विस्टा दे रहा किसके हूँ, बदले? ऑलरेडी विस्टा दे रहा हूँ, गेंगार विस्टा दे रहा हूँ। तू इसके साथ मुझे कुछ एक दो और भी देगा तो मैं तुझे ये एक चारों दो दूंगा। भी दूंगा। हाँ ठीक है, एग्रॉन दे। एग्रॉन एक वी वन में। एक सेकंड रुक। एग्रॉन तो मेरे पास है लेकिन एक ही है। गोल्डन चाहिए क्या? एक किसके बदले? हाँ तो पहले ये ट्रेड खत्म कर, मैं जीएक्स में भर के। मेरे को वी में देखने दे, बहुत कम भी है अभी मेरे पास। वी का तुझे collection भी करना चाहिए तो है। मैं दे सकता हूँ, मेरे पास 100 से भी ज्यादा भी है। दिखा तो क्या ट्रेड करना पड़ेगा उसके लिए? ओ भाई मैं देखो ये दे तुझे एक सकता हूँ। जादू देखना है? एक दो खा निकल इसके अंदर। हाँ ये देख, एग्रॉन वी, किंगलर वी और ये 3। पक्का? हाँ ठीक है, एक काम चार कर। 20 स्टार ले लिया भाई। भाई को कम मत समझना। और तुझे ये चाहिए? मिल गया है, मिल गया तेरा है। शामिन है? हाँ शामिन है? दिखा। इसका। चाहिए? तुझे चाहिए? हाँ। ठीक है चलेगा, मैं दे सकता हूँ। किसके बदले? भाई 4 दो आ गए, एक शाइनी एक नॉर्मल। मेरे पास तो दोनों नॉर्मल है लेकिन मेरा जल्द आ जाएगा, मुझे चिंता नहीं चाहिए। चलो अभी मैं वीक को भी लगा देता हूँ। ओ भाई वीमैक्स मिल जैसे ड्रेस चार चार में जो भी है। ये आ गया इधर, ये आएगा इधर, और आना टेढ़ा मैं भी लगा दूंगा। मुझे आया टोटल में 3 और भी चाहिए तेरे से। कितने भी? 3। इतने तो है भी नहीं मेरे पास। 3 तो हो गया ना? 3 है मेरे मैं पास तुझे अभी। 6 भी है। मैं तुझे वी दूंगा ना, 6 भी। वी के लिए वी दूंगा मैं। बस है वी के लिए भी कौन देता है बे? मैं। चलो भाई 4 बहुत रेयर 4 का रेयर वाला मिल गया। रेयर है क्या 4? हाँ तो रेयर है ना। 3 अटैक देख ले उसका। 130 प्लस का अटैक। अरे दूसरा इसका दूसरा ब्लैक में है। ये वाला हाँ 320 का 320 बहुत होता पता है। है। एक किसी को भी मार सकता है एक अटैक में, किसी को भी। 40,000 भाई मेरा फेवरेट है। वो तो सबका ही होता है, इतना रेयर होता है वो सबका। बहुत रेयर है क्या? बहुत रेयर। 40,000 20 तो तुझे एक टाइम मिल भी जाए, 40,000 वीमैक्स मिलना तो भाई बहुत हार्ड जो मेरे पास है। दिखा देखा नहीं था क्या लास्ट नहीं, वरना 40,000 वीमैक्स है तो तेरे को वापस ही दे दूंगा। नहीं। दिखा फुल शाइनी भी है, निकाल के दिखा। दिखाती हूँ। 4,000 देखिए ये 4,000 है। हाँ नाम देख ले पड़ रहा तो भाई थोड़ा ध्यान से भाई, मैं भी इसे ऐसे ऐसे करके पकड़ता हूँ। किसके ट्रेड में देगा ये? भाई ये ट्रेड नहीं कर सकता। भाई इतना कलेक्शन भी अभी बढ़ता जा रहा है, अच्छा होता जा रहा है। मैं तुझे और भाई अच्छा बहुत कम पेजेस बचे, मेरा 5-6 महीने भर जाएगा पूरा। मेरा तो भाई अभी भरने वाला है। नहीं मतलब नहीं भरेगा ऑफ कोर्स, मैं तो थोड़ा टाइम तेरा भर गया। मतलब भरने वाला है पीछे। दिखा रहे तेरा ये, इसमें कुछ ट्रेड कर दिया था। इसमें तो कुछ भी ट्रेड कर सकता है, थोड़े थोड़े है जो मैं ट्रेड नहीं कर सकता लेकिन तो हाँ गाइस यार खत्म कर रहे हैं वीडियो। हाँ ठीक है कर देते हैं। तो हाँ गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिल जाएगी वीडियो में। बाय बाय बाय।